आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। अक्सर गले में संक्रमण होने की वजह से खांसी हो जाती है। समय पर ध्यान न दिया जाए तो यह संक्रमण बढ़कर फेफड़ों तक पहुंच जाता है और धीरे धीरे विकराल रूप ले लेता है। आज के इस भयानक कोरोना काल में यह एक बहुत बड़ी समस्या बनता जा रहा है। अगर आप किसी भी प्रकार के श्वास रोग या खांसी से परेशान हैं तो आज हम आपको इसका एक रामबाण उपाय बताने जा रहे हैं। इस स्थिति में आप पतंजलि आयुर्वेद की दिव्य सबसारी प्रवाही दिन में 3 बार सेवन करें और कंठामृत टैबलेट को दिन में 4 से 6 टैबलेट मुंह में रखकर चूसते रहें। पतंजलि आयुर्वेद का दिव्य पेय का 4 चम्मच पाउडर 2 लीटर पानी में उबालकर रख लें और पूरा दिन इसी पानी को पीते रहें। भोजन से पहले 2-2 गोली गिलोय वटी और 2-2 गोली दिव्य सबसारी वटी की सेवन करें। यह एक ऐसा प्रयोग है जिससे खांसी के साथ साथ गले और फेफड़ों का संक्रमण ठीक हो जाता है और रोगी वेंटिलेटर और ऑक्सीजन जैसी भयावह स्थिति से बच जाता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस कोरोना काल में हर जरूरतमंद की मदद हो सके। जुड़े रहिए, स्वस्थ और निरोग रहिए।